रुको पपी, मैं तुम्हें बचाने का कोशिश कर रहा हूँ। मालिक, हुआ, जा जा यहाँ से। मालिक, आप गाड़ी स्टार्ट मत कीजिएगा। जा यहाँ से, मुझे जल्दी जाना है। मुझे बोला ना, जा यहाँ से। घबराओ मत पपी, मैं कुछ करता हूँ। आप ही कुछ कीजिए, पपी को यहाँ से रिहा कीजिए। थैंक यू मालिक।